हे गाइस, और एक वीडियो पे स्वागत है। मैं हूँ आपका डीजे जुर्वे सर और आप देख रहे हो डीजे जुर्वे चैनल। जो भी चैनल पे नए होगा तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कर दीजिए जल्दी गाइस, क्योंकि अपने 30 सब्सक्राइबर होने के लिए सिर्फ 2 ही सब्सक्राइबर बाकी है। गाइस मेरे लिए आप 2 सब्सक्राइबर कर दो यार, जल्दी से जल्दी 25 डेट के पहले। और मैं खेल रहा अभी आई ब्रेन आउट, एक लेवल करते हैं। अभी ये पी का लेवल कर रहा हूँ। कितना सिक्के है? 15 सिक्के। 15 15 15 115 15। ओके, चलो अगले लेवल। नेक्स्ट, जल्दी से जल्दी गाइस लाइक और सब्सक्राइब कर दो। और क्या कर रहे हो गाइस? सिर्फ 30 सब्सक्राइबर के लिए सिर्फ 2 ही सब्सक्राइबर। और 25 को एक नई वीडियो आ रही है, तब तक मेरे 25 सब्सक्राइबर, सॉरी 30 सब्सक्राइबर होना चाहिए ना। तो गाइस देखो गाइस, मतलब आप मुझे प्यार नहीं दे रहे, इसके लिए मुझे जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करो और लाइक कर दो गाइस, जल्दी से जल्दी। और 30 सब्सक्राइबर कर दो गाइस, जल्दी से जल्दी। और नई वीडियो आएगी AWM की 30 सब्सक्राइबर, वो भी ऐसा गाना लगाओ ना गाइस, आप बोलोगे वाह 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 करते बैठोगे। इसके लिए जल्दी से जल्दी 30 सब्सक्राइबर कर दो। और मैं आइडेंटिटी ब्रेन आउट के जल्दी से जल्दी लेवल कर लेता हूँ। ये इधर से भी नहीं जा सकती, इधर से भी नहीं जा सकती। अबे किधर से भी नहीं जा सकती है रे, ये सब रास्ते बंद है, तो किधर से जाऊँ? ओ इधर से जा सकते गाइस, देखो। इधर से इधर से इधर से इधर से देखो, वो छोटी सी चीक है मतलब चिकन का बच्चा है वो। इसमें से पॉइंट आउट ऑफ ऑल पीपल, पीपल को पॉइंट। ये हो गए ना? ये कुत्ता भी है क्या? नहीं तो कौन है? अच्छा ये देखो सिग्नल्स गाइस। मैं फैमिली के साथ खेलता हूँ, मेरे फैमिली को पूछता हूँ मैं, मेरे मम्मी पापा को भी पूछता हूँ कि क्या करना है इसमें। फाइंड आउट 8 एनिमल्स। एनिमल्स तो दिखा दिए, और कौन है? ये लड़की तो नहीं है ना जिसका को? ओ भाई ये लड़की भी है। ठीक है, बारिश गिर रही है। ये क्या निकला? वॉर्म निकला। और ये क्या है? कीड़ा। कीड़ा को ये, और वॉर्म को ये। हो गए 8 पीपल। चलो नेक्स्ट लेवल में चेयर बनानी है। 2 स्टिक को हिला के, तो कैसे बनाओ? अच्छा इधर एक और ये नीचे एक। हो गया। आगे मैं दोनों को बचाऊंगा, मेरी मम्मी को भी बचाऊंगा और मेरी गर्लफ्रेंड, सॉरी सॉरी, मतलब किसको भी बचा लूंगा, दोनों को बचा लूंगा, गर्लफ्रेंड को भी बचा लूंगा। हाउ मेनी एंड्स? 4 5 6 7, 7 ही है। मुझे कुछ गड़बड़ लग रही है, ऐसे ही ब्रेन आउट वाले क्या चालाक है हरामी। क्या करूँ? ओ बड़ा हो रहा है वे, पत्थर बड़ा हो रहा है गाइस। रुको, उसमें कुछ तो दिख रहा भी। हाँ चींटी है, देखो गाइस। ये कितना है? 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 है। 17 चलो आगे 32 लेवल में। और गाइस मैं फिर से बता दूं, जल्दी से जल्दी लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि 30 सब्सक्राइबर होने के लिए प्लीज यार कर दो यार जल्दी से जल्दी। मैंने वीडियो कभी से बना के रखी है AWM का जलवा पार्ट 3, और वो लास्ट वीडियो होगी, क्योंकि गाइस मैं 3 3 वीडियो बना के छोड़ा। अभी AWM का बना दिया, बाद में शॉटगन के 3, डेजर्ट ईगल के 3, ऐसे अलग अलग बनाते रहूँगा। इसके लिए जल्दी से जल्दी लाइक करो और सब्सक्राइब करो। 2 ही सब्सक्राइबर चाहिए। आप करके नहीं दोगे ना 25 तारीख के पहले, तो मैं वीडियो ही नहीं भेजूंगा गाइस। जल्दी से जल्दी कर दो यार, क्योंकि 25 को ही क्रिसमस है और मैंने वो वीडियो बना के रखी है। हाउ टू ईट कैरेट्स। कैसे करूँ रे? अबे 2 दिन तो चले गए। एक कैरेट ही ले लेना तेरे पास। चलो, कितना आसान था। हेल्प देन क्रॉस द रिवर। कैसे क्रॉस? ये बोट को कैसे ही करूँ? अच्छा पास लाता हूँ, रुको। पास कैसे लाऊं? क्या करूँ? रुको, बड़ी करके दिख रहा। हाँ रे, बड़ी हो सकती है। नेक्स्ट वो अच्छा, 6 को 2 बार ये करो। हो गया। तो क्या करूँ? अच्छा देखो, 6 2 बार 3 कितना हुआ? 12। सिंपल, आपका भाई का मैक्स बहुत इंटेलिजेंट है। सबको बॉक्स में डालो। ये डाल दिया और क्या बचा है? अच्छा ये देखो, पुट एवरीथिंग इन टू बॉक्स, वो भी डाल दिया। अभी लास्ट के 2 लेवल ही बाकी है।
अरे मारू किसको, इसको पकड़ के ही मारो ना इसको। क्या करूँ, जिराफ को बाहर निकलना है। उल्टा कर देता हूँ मोबाइल, रुको। अरे उल्टा मोबाइल करके निकाल दिया। ओके, चलो गाइस, ये मैंने सॉल्व किया ना, तो 1 लाइक और सब्सक्राइब बनता है जल्दी से जल्दी। शायद से आंसर 39 होगा। हाँ रे, चलो गाइस, जल्दी से जल्दी लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो। आज के लिए इतना है गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो, बाय बाय।